अयोध्येत प्रभू श्रीराम मंदिराची प्राणप्रतिष्ठा सोहळा मोठ्या उत्साहात संपन्न झालाय त्याच पार्श्वभूमीवर उल्हासनगर शहरात देखील रामभक्त वेगवेगळ्या पद्धतीने उत्सव साजरा करत आहेत उल्हासनगर कॅम्प नंबर पाच परिसरात भाजप मंडळ अध्यक्ष सुनील सुखेजा यांच्या नेतृत्वाखाली बाईक रॅली काढण्यात आली ही बाईक रॅली कैलास कॉलनी ओटी चौक दूध नाखा मठ मंदिर हिल लाईन पोलीस स्टेशन मार्गे नेताजी चौक आणि भाटिया चौकात ही रॅली संपन्न झाली जय श्री आज अयोध्या मे जो प्रभू श्री राम मंदिर की जो प्राण प्रतिष्ठा होई है उसके माध्यम से हम यहाँ राम मंदिर से रैली निकालने वाले और इतने भव्य महोत्सव को और भव्य बनाने के लिए यहाँ की जो रैली है यहाँ से राम मंदिर से निकल के बाटिया चौक तक जाएगी रास्ते दो पे दो आपको यहाँ पर सहयोग मिला है यहाँ पे हमें पूरे भारतीय जनता पार्टी और सभी भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए लोगों का सभी नागरिकों का सहयोग मिला है हमें जय जय श्री राम जय श्री राम श्री राम मेरा संपूर्ण शहरवासियों को आज जिस तरीके से ये हर्षो उल्लास से हमारा राम जी प्रभु श्री राम जी का ये त्यौहार मनाया जा रहा है प्राण प्रतिष्ठान का इस विषय में मैं पूरे शहरवासियों को और पूरे हमारे संपूर्ण जो भी सहयोगी हमारे साथ जुड़े हुए हैं उन सबके साथ सबको लेकर शुभकामना देता हूँ और सबको मैं आज के दिन के लिए जो आज जैसे दिवाली जैसा पावन पर्व मनाया जा रहा है पूरे शहर में हर्षोल्लास के तरह उस वजह से मैं सबको एक बार फिर से अपने परिवार के तरफ से जय जय श्री राम का नारा लगाते हुए बोलता हूँ जय जय श्री राम जय जय श्री राम आपने किस प्रकार का ये बात आपने बिल्कुल सही कही कि यहाँ पे दिवाली चल रही है और ये दिवाली 500 साल के बाद आई है तो इस माहौल को आप देख सकते हैं कि यहाँ पे कितने लोग आए हैं ये सिर्फ भारतीय जनता पार्टी से जुड़े हुए नहीं है बल्कि आम इंसान भी आज हमारे साथ जुड़ा हुआ है और ये रैली यहाँ से लेके भाटिया चौक तक जैसे जैसे बढ़ेगी वैसे हम लोग जुड़ते जाएंगे हमारे साथ इस भव्य जल्लोष को आप सब देख सकते हैं और इसी के साथ जोर से एक बार बोलिए जय श्री राम आकाश ने स्वान मीडिया उल्लासनगर ताजा घड़ामोड़ स्वानंद न्यूज ला सब्सक्राइब करा बेल आईकॉन वर क्लिक करा